हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme 8 एंड 8 Pro के बारे में। गाइस आज को हमारा टॉपिक है हाउ टू सेट रिंगटोन एंड Realme 8 एंड 8 Pro। तो फ्रेंड्स किस प्रकार से अपने उसमें देखिए आप अपने फ़ोन में रिंगटोन्स वगैरह सेट कर पाएंगे बहुत ही आसानी तरीके से। तो गाइस वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स बिना टाइम वेस्ट करे यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप सबसे पहले अपने फ़ोन में देखिए डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको सेटिंग्स में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो करता है। तो वैसे आप नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा एंड जाइएगा साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन पे। तो आप नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप आइएगा रिंगटोन्स वाला ऑप्शन पे। तो यहाँ पे देखिए आपको रियलमी की कुछ रिंगटोन्स वगैरह सेट यहाँ पे देखिए मिल जाती है। तो यहाँ से भी आप सिलेक्ट करके सेट कर सकते हैं। एंड सिलेक्ट फ्रॉम फाइल की बात करेगा तो आपने जो भी थर्ड पार्टी सॉन्ग्स वगैरह डाउनलोड किए होंगे तो वह भी सिलेक्ट करके बहुत ईजी तरीके से गाइस आप अपने फ़ोन में देखिए रिंगटोन्स सेट कर पाते। तो फ्रेंड्स ये था आज को हमारा टॉपिक। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।